अंकल जी फुल्की कैसे खिला रहे हैं? बाबू 10 में 10 फुल्की खिला रहे हैं। छोटे बच्चे के लिए कुछ डिस्काउंट? बाबू तुम्हारे लिए 20 रुपया में पेट भर फुल्की खाओ। ठीक है बाबू, ये लो। अरे बड़ा जल्दी जल्दी खा हेलो रहा गाइस, है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करो। गरीबों को मदद करो भाई। अरे साला, निकल निकल बाहर निकल। अरे मेरे पैसे